हेलो दोस्तों, वेलकम टू रॉयल कार सर्विस। आज हमारे यहाँ पे आप एक गाड़ी आई है एस क्रॉस। इसके अंदर प्रॉब्लम क्या है, एक तो ये पीछे से थोड़ी सी गाड़ी लग गई है, इसकी डिग्गी बम्पर ये सब डेंट पेंट होगा। और दूसरा इसमें होगा इसका ब्रेक, चारों ब्रेक ख़त्म है। तो आप देख सकते हैं कि ये देखिए हमने एक इसकी डिस्क निकाल ली है, ये वाली डिश है। इसके अंदर लाइनिंग आ रही है। ये गाड़ी कंपनी के अंदर गई थी तो वो कहते हैं जी ये चेंज होगी, लेकिन इसको हमें चेंज करने की ज़रूरत नहीं है, ये रिपेयर हो जाएगी। और दूसरी ये है, ये अभी देखिए लड़के खोल रहे हैं। इसमें क्या ये लाइनिंग जो आ रही है ना, आप देख सकते हैं ये लाइनिंग आ रही है, इसी की वजह से वो कह रहे हैं जी ये चेंज होगी। तो यहाँ चेंज नहीं होगी। हम इसको क्या काम करेंगे, ख़राब तो लगेगा, इसको रिपेयर करा देंगे और इसमें ब्रेक पैड नए डाल देंगे और गाड़ी की प्रॉब्लम बिल्कुल सॉल्व हो जाएगी। देखिए ब्रेक पैड ख़त्म हो गया, जेन्युइन ब्रेक पैड डाल देंगे और इसको रिपेयर कर देंगे और सस्ते में काम हो जाएगा, सस्ते में और अच्छा काम होगा। कंपनी क्या है, कंपनी तो वो कहती है जी सब बदल दो, तो यहाँ बदलने का कोई चीज़ नहीं है। जो चीज़ ठीक हो सकती है वो ठीक करेंगे और जो चीज़ ठीक मतलब कि कोई पार्ट है वो जेन्युइन डालेंगे। आप देख सकते हैं इसकी डिग्गी भी है, तो डिग्गी हम इसकी डेंट पेंट करेंगे। एक बार दिखाइए डिग्गी ज़रा। पीछे वाले हमने पीछे वाले टायर भी खोल लिए, पीछे के भी चारों हमें इसको वो करना। और ये डिग्गी है, ये देख सकते हैं, ये थोड़ा सा इसके पीछे से दिखाएं, ये है, ठीक है सर। तो और एक ये बम्पर, तो डिग्गी और बम्पर ये दोनों पेंट होंगे और गाड़ी फिर आपको दिखाते हैं, ठीक है। ओके।